वेट हो गया मनु। मनु क्या कह रहा है? बारिश से भीग के आए हो? नानी की है मनु? मेरे को दौड़ जाना, मैं पकड़ती हूँ तो भाग जाते हो हैं? मैं कहती हूँ क्लीन कर दूँ, बैठो मैं साफ कर दूँ तो भाग जाता है। अब कितने मजे से लेटा हुआ है। मजा आया बाहर? कहाँ स्ट्रोक हो गए थे आप हैं? मैंने कितनी आवाज़ दी थी आपको आ जाओ, कितनी तेज बारिश थी बाहर। मोटू कहता हूँ छुप के बैठे हुए थे, कहाँ छुप के बैठे हुए थे पापा? रेन आने नहीं दे रही थी मनु को गाल। मनु सर्दी लग रही है? क्लीन करोगे हैं? खुद क्लीन करना अबे। मनु क्या हो रहा है? कितना कर लगा सारा कुछ? करो हैं? चलो बस हो गया, बस करो मनु, बस करो मनु, बस नींद आ गई है। कहता क्यों बस गई है? मनु ये और कराना है, मजा आ रहा है उसको। ओए छोड़ दे, मना नहीं करना, इसी करो, इसी करो, अभी मूड नहीं है, एक दफा कर लिया अब नहीं करना। मनु टी शर्ट पहनी है, मनु ऊपर मुंह दिखाओ, कैसे लग रहे हो मनु? कैसे लग रहा है टी शर्ट पहन के? जिम जा रहे हो? ओ मनु जिम जा रहा है, मनु जिम जा रहा है। अब नींद आ गई है, आंखें नहीं नजर आ रही, कुछ नजर ही नहीं आ रहा। आंखें खुलेंगी तो पता चलता है फेस का। नींद आ गई, ब्रश करा के मन को नींद आ गई, हो गया।